सरकार और प्रशासन जब किसानों की नहीं सोचेंगे तो फिर बगावत होगी, यह तय मान कर चले। अब विकास तो हो रहा है, विकास में भ्रष्टाचार भी हो रहा है, कमाई सबकी हो रही है, लेकिन नुकसान किसानों का होता है। ऐसी एक खबर मध्य प्रदेश के सागर से जुड़ी है, जहां सागर में एक बाईपास रिंग रोड बन रहा है जो 2 नेशनल हाईवे को जोड़ेगा। यह सागर भोपाल मार्ग 146 राष्ट्रीय राजमार्ग को सागर नरसिंहपुर राष्ट्रीय राजमार्ग 44 से जोड़ेगा। सागर का शानदार होटल, रॉयल पैलेस, स्विमिंग पूल, कोहिनूर रेस्टोरेंट, डायमंड बार के साथ एसी लग्जरी रूम, बैंक्वेट हॉल एवं कॉरपोरेट जगत के लिए मीटिंग हॉल। तो अपने यादगार पलों को बनाएं और भी खूबसूरत होटल रॉयल पैलेस के साथ। हमारा पता है किला कोठी, राजघाट रोड, तिली, सागर, मध्य प्रदेश। इसमें कई गांव के किसानों की जमीनें जा रही हैं। अब भू अर्जन की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। गौर करने की बात यह है कि सागर से नजदीक जो गांव हैं उनमें सुल्तानपुरा, रमपुरा, अलजनी, आमेर जो गांव हैं उनके किसानों की कई एकड़ भूमि इस बाईपास की भेंट चढ़ रही है। नई गाइडलाइन के अनुसार उन्हें कम से कम 1 एकड़ का 16 से 20 लाख रुपए मुआवजा मिलना चाहिए, लेकिन प्रशासन इन सिंचित जमीनों को असिंचित जमीन बताकर उन्हें 6 से 60 लाख रुपए मुआवजा देने के नोटिस थमा चुका है। कहाँ से आए हो? रमपुरा। क्या होगा सर, हमारी खेती पूरी नहीं कर गई, सवा एकड़ जगह ही आधी बाई सर है। और सर अब हमारा कच्चों रोजगार नहीं चल रहा, जितनी जगह आती वह पूरी नहीं कर चुकी। और जो मुआवजा भी है तो बिल्कुल मुआवजा कम है। आप जा समझ ले बात कि उतने हम अपने से गुजार चलो सर। तो हम ये सोचते हैं कि अब जगह की जगह मिल जाए और न मुआवजा तो बढ़ कर मिलेगी जो कि हम देगा। कितने बाल बच्चे हैं अपने घर? और 3 बाली बच्चे। बाली कहाँ है? 5 हैं, 5 बिल्कुल। हाँ, विकलांग होगा, 5 कट कर चुको है। अब पिताजी को लखवा भी लगो। अब बताओ साहब, हाँ जाए हम देखो जो जो पट्टो है बंधवा है वो, जो पट्टो बंधवा है। हाँ, पिताजी को लखवा भी लग गया। घर में परिवार पूरा बिल्कुल बैठ चुको। क्या नाम है? प्रदीप यादव। कहाँ से आए हो? सुल्तानपुरा। क्या लग रहा है, यानी सरकार लगातार दावी करती है हम किसानों के हित के काम कर रहे हैं, वहीं आपकी जगह जा रही है और मुआवजा उतना दे नहीं रही, क्या कहना चाहेंगे? कहना चाहते हैं कि सरकार जो दावे कर रही है वो तो कुछ किया नहीं। जो जमीन थी वो भी जा रही है और मुआवजा देने में। कितना दे रही मुआवजा? 6 लाख रुपये एकड़ की। अपनी कितनी जगह है? हमारी है 2.5। और कछु यानी सुन में आई कि शासन की भी तो जगह डरी है, तो से निकल सका था रूट का। हाँ, निकल सका था, मतलब वहाँ से नहीं, किसानों की जगह ले। तो आप उन्होंने कछु ये सो करो नहीं है और ऊपर कलेक्टर साहब मिले या नहीं मिली? नहीं मिली। कहाँ तक दे दे आपने आवेदन? कलेक्टर साहब के दे दो, SDM साहब के दे दो, शुरू ही से आपत्ति लगा रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं। और अंत में जो आओगे किसान जीती जा रहे हैं, उनको मुआवजा भी नहीं, हम अपना पालन पोषण कर सके बच्चों को। या तो ज़मीन के बदले ज़मीन मिल जाए या फिर अपना मुआवजा दिया जाए कि हम दूसरी जगह खरीद सकें, जिससे किसानों में भारी आक्रोश है। गौर करने वाली बात यह है कि जब किसानों ने यह जमीन खरीदी थी तो सिंचित जमीन के मान से उन्हें अधिक रजिस्ट्री खर्च लगा था, लेकिन अब वही जमीन असिंचित हो गई। वजह वो जमीन अब शासन को चाहिए। बाहर न्याय, बाहर न्याय। क्या नाम है? हमारा शंकर लाल यादव। कहाँ से आए? सुल्तानपुरा से। क्या हो गया? अरे सर, क्या है कि पहले तो हमारी ज़मीन मिलिट्री एरिया में निकल गई पूरी। अच्छा, बची कुछ जगह आती सर, उसमें 2 एकड़ कौन, आधी एकड़ कौन, 5 एकड़ बार रिंग रूट में निकल जा रही है। तो हम सोच रहे हैं या तो ज़मीन के बल पे ज़मीन दी जाए या इतना मुआवजा हो जाए तो में हम बच्चों को पाल सके। क्या लग रहा है, कितना मुआवजा दे रहे हैं? अरे ना के बरूबर सर, कहूँ 5-10 जगह भी नहीं आ गई है। हाँ, इतना कम मुआवजा दे रहे हैं। कहीं नहीं आपने आवेदन वगैरह? आवेदन दे सर, वो बहुत पहले थे। उन्होंने खुदा ने कहा अपने मनमानी कर रहे हैं। मान ही नहीं रहे अपने मनमानी, कोई सोच नहीं है। और अपने घर बैठ के टेस्ट बना के पैसे पहुँचा रहे। क्या लगा था, माने जितनी आपकी जमीन जा रही उतनी आपको राशि नहीं मिल रही है? राशि नहीं मिल रही सर। तो क्या है, फिर आगे फिर क्या स्थिति? अब आगे तो जो स्थिति है, सरकार से अर्जी निवेदन कर रहे थे या तो मुआवजा बड़ा हो जाए हमारा,
अन्ना पर जमीन के बदले जमीन दी जाए। मान के चलो कि अगर उन्हें ज़मीन के बदले ज़मीन न दी या मुआवजा की अगर न बढ़ाओ फिर आगे अगलो कदम का आंगनो कदम तो फिर अब वो ये कि रोड पे आने कचू करने पड़े, आंदोलन करने पड़े, कचू करने बिना हो के नहीं मान रहे। बिना हो के नहीं मान रहे। क्या लगा सरकार यानी लगातार दावी करा थे कि किसान के हित में हम काम कर रहे, तो कहाँ तक सच्चाई है? सर अब सरकार के विरोध में हम बोलो नहीं चाह रहे सर, तो क्या सरकार तो किसानों की है ही नहीं। अरे क्या बात कर रहे हैं आप, किसानों में है का? ये तो कह रहा हम किसान हुई थी बिल्कुल नहीं है। अब की चुनाव में पता पड़ जाए साहब उनको कि हम किसान की हैं कि क्या है का नहीं है। किसान भी तो हर बार कहते कि अब की चुनाव में पता पर है, अब कब तक पते हो? अब साहब चुनाव आ जाए, अब हम लोग की क्या बच की है? अब पहाड़ से मूल मारो से मूल ही पूछे, सरकार मनमानी कर रही है। वो तो ऐसी कर रही साहब सरकार के, ये तो अंग्रेजी शासन में नहीं बहुत तो हो रहा था। अब सुनी कहाँ रही जनता की सरकार? कहूँ ना कहूँ बहुत ही गलत हो रहा है। अरे अब वो तो ऊपर बार हो जाने के, अब भी जो मंत्री बने हुए थे पंडित जी जाने। आज रामपुरा सुल्तानपुरा के किसान भारी संख्या में सागर कलेक्टर कार्यालय पहुंचे थे। जनपद सदस्य संजय मोन्टू यादव के नेतृत्व में किसानों ने प्रशासन और सरकार के खिलाफ जमकर नारे लगाए हैं। संजय यादव ने कहा है कि गजब की बेईमानी सरकार और प्रशासन इन किसानों के साथ कर रही है। औने पौने दाम कम मुआवजा देकर उनकी जमीन सरकार उनसे छीन रही है। उनके छोटे छोटे बच्चे हैं और छोटी सी जमीन का उनका टुकड़ा जो उनकी रोजी रोटी है, जो उनसे कम मुआवजा में प्रशासन हथिया रहा है। हम ऐसा नहीं होने देंगे। 2025-26 की नई गाइडलाइन के अनुसार किसानों को सिंचित जमीन का उचित मुआवजा दिया जाए, नहीं तो आंदोलन अब की बार भीषण होगा। क्या कहा है किसानों ने, क्या कहा है संजय मोन्टू यादव ने, जरा आप ही सुन लीजिए। ये बताएं क्यों आए हैं आज आप लोग कलेक्टेड? आज हम लोग क्योंकि हमारे एक लेदरा नाके से एक बाईपास बन रहा है बेरखेड़ी पर, और उस बाईपास में कई किसानों की ज़मीन उस बाईपास में जा रही है। आज हम सब किसान क्योंकि अपने सुल्तानपुरा, तालचिरी और तमाम आजू बाजू सिलैया गाजी सारे किसान यहाँ हम लोगों के साथ हैं, और हम किसानों की एक मांग है कि जो भी ज़मीन हमारी उस बाईपास में जा रही है, चूँकि प्रशासन हमें इस ज़मीन के 14 वर्ष पूर्व का रेट उन्होंने तय किया है, और हम किसानों की मांग है कि वर्तमान में जो रेट चल रहा हो उसका हमें 4 गुना मुआवजा मिले, क्योंकि हमारी आजीविका, हमारे बच्चों का भरण पोषण, हम किसान भाइयों के पास केवल एक वही मात्र सहारा है जिससे हम लोगों की आजीविका चलती है। और हम लोग सरकार से कहना चाहते हैं और प्रशासन से कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार आप हमारी भूमि ले रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि वहीं जो भी खसरे नंबर खाली पड़े हों, हम किसानों को इस ज़मीन के बदले हम लोगों को ज़मीन दी जाए, क्योंकि हम लोगों के बच्चों की, हम लोगों के परिवारों की, हम परिवार की आजीविका उसी से चल सके। आपकी मांग नहीं मानी गई तो आप क्या करोगे? हम लोगों ने आज ज्ञापन अभी दिया है और हम लोगों ने प्रशासन को बता दिया है कि अगर 15 दिवस के अंदर माननीय प्रशासन इस बात को गहराई से चिंतन नहीं करेगा तो हम किसान बंधु एक उग्र आंदोलन करेंगे। क्या नाम है भाई? मनीष, कहाँ से आए? ग्राम सुल्तानपुरा से। क्या हो गया यानी किस मामले को लेकर आया इस कलेक्टेड में? रिंग रोड बन रहा है जो तो हमारे गांव से निकल रहा है, उसमें हम लोग की खेती जा रही है। पहले सर हम लोग की खेती आरबी रेंज में निकल गई, कुछ बची है थोड़ी बहुत, तो अब इसमें निकल रही है सर। तो मुआवजा भी ना के बराबर 6.5 लाख रुपये एकड़, वो भी डबल करके है, 6.5 लाख रुपये एकड़ डबल करके है जी। तो अब बताओ 16 से 20 लाख रुपये एकड़ तो सर हमारे तो बाजार में वैसी बिक रही, हम लोग तो ले ही नहीं पा रहे। कम से कम इतना तो या तो हम लोग को सरकारी जगह डली होते, कम से कम 146 एकड़ जगह है सब, या तो उनमें से हम लोग को दे दी जाए, या फिर हम लोग मुआवजा इतना देगा कहूँ हम लोग तक खरीद तो सकें, ले तो सकें। सरकार अपनी जगह को उपयोग नहीं कर रही है क्या? नहीं, सरकार का है आर्मी रेंज है, तो आर्मी रेंज से भी निकाल नहीं रहे, तो भी किसानों के खेत में से निकाल रहे। तो जबकि सरकारी जगह तो है निकाल भी, सरकारी जगह से निकल सका थे लोग, लेकिन निकाल रहे हम दे रहे जगह दे भी तैयार हैं, सरकार के बीच में हम टांग नहीं अड़ा रहे। लेकिन हम लोग मुआवजा इतना दे दूँ कि किसान खुशी से दे रहा है, ले जाओ रिंग रोड निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं। कितना चाह तो आप मुआवजा कितना दे रहे हम क्या कह रहे हैं कि जो मतलब बाजार को रेट है वो को डबल तो कम से कम दे दो, तो हम लोग ले सकें। कहीं दूसरी जगह तो गुजर बसर करें। अब जैसे सर हम लोग की हमारी 2.5 एकड़ जगह है, 2.5 एकड़ जगह हमारे दादा की भी है थी, उनने अपने बाल बच्चे वही जगह में पाल रहे,
उनके ब्याह कर ले। और हमारे बाप ने भी वही जगह में बाल बच्चे पाल रहे, पढ़ा लिखा लाए, और वही में हमें हम तो अनमोल चीज़ है सर, है कि नहीं है? तो कम से कम चीज़ ओके हमें ऐसा होता देव के उतनी जगह हम खरीद रहे हैं, तो अनमोल चीज़ों की कोई कीमत नहीं है सर। तो कुल मिला के जगह भी आप नहीं दो चाहते, मुआवजा तो दे नहीं रही सरकार। हाँ, या तो जगह ले लो, हमें जगह को कम से कम जगह के बदले या तो जगह दे दो, नहीं तो मुआवजा तो ना दो कि हम कहीं तो गुजर बसर तो कर सके। नहीं तो फिर सर हम तो ऐसा है फांसी लगाई रही है, तो ये तो लगे हैं ना, तो फिर कलेक्टर साहब बता दें कहाँ लगाने हम लोग फांसी, तो हमको जगह पूछ लिया है, तो कलेक्ट्रेट में लगे हैं, नहीं तो फिर सरकारी जगह हम आखिर ही बिठाएंगे। लक्ष्मी पांडे, ढाना, सागर एक्सप्रेस न्यूज, सागर।